आज हमारे उत्तर प्रदेश में योगी जी है। उत्तर प्रदेश में एक योगी आदित्यनाथ पूरे भारत को हिला रहे हैं। आज तेलंगाना में हर जिला में योगी आदित्यनाथ जैसे वीरों का निर्माण हो। आज हमारे योगी आदित्यनाथ जी बुलडोजर लेकर किस प्रकार से दुश्मनों को डरा रहे आप सोच रहे होंगे ना। तो हमारे अमित शाह जी बोले, ये संजय तेरे लिए एक बुलडोजर तैयार कर रहा हूं। तेलंगाना में भी इनके ऊपर भी बुलडोजर चढ़ाने की आवश्यकता है। ये अमित शाह जी का